खिज़ां का मंज़र। ट्री येलो हो गए और धगाधग गिर रहे हैं, लेकिन कुछ इलाका अभी तक ग्रीन है। हाँ, अम्ब्रेला तो फिनिश हो गई ना। हाँ, सबसे पहले ये ट्री येलो होते हैं हमारे एरिया में। हाँ, डिफरेंट डर्टी तो हो गए ना, अब क्या करें, अबू साफ करेंगे। हो डर्टी हो गए। देखो कैसे उड़ उड़ के पत्ते गिर रहे हैं, कितना अच्छा लग रहा है। सर्दी भी नहीं है वे, सर्दी भी नहीं। तो डर्टी है। वाव वाव, साफ करूं, कैसे साफ करूं? देखो सिर्फ अभी यही येलो हुआ है। लीव दमा हो गया, दिखाओ कहाँ है। तो आप देख चुके हैं, यहाँ पर ख़िज़ा आ चुकी है डेनमार्क में, या पूरे यूरोप में ही आ चुकी है हर जगह। और ख़िज़ा तकरीबन ऐसी ही होती है कि सर्दी, समझ लें सर्दियाँ आ गई हैं, जिसकी वजह से फ़ीवर, फ्लू, चेस्ट कंजेशन, हर तरीके की सर्दियों की जो बीमारियां हैं वो लग जाती हैं, बच्चों को भी और बड़ों को भी। तो मैं इब्राहिम के लिए एक तेल बनाती हूँ, मस्टर्ड ऑयल के अंदर मुख्तलिफ़ चीज़ें डाल के पका के उससे इसका मसाज करती हूँ, ताकि इन बीमारियों से प्रोटेक्शन रहे। तो आप भी अपने बच्चों के लिए ये यूज़ कर सकते हैं। और भी कई चीज़ें हैं, शेयर करती रहूँगी। अभी तो ये तेल अल्लाह करे कि किसी के काम आ जाए। है तो मैं आज बनाने जा रही हूँ ये मस्टर्ड ऑयल पका के। मेरे पास रखा हुआ था केटीसी वालों का, 100% लिखा हुआ है, प्योर है ये। मेरे पास इतना बचा हुआ था 1 लीटर में से, यानी 1 कप बचा हुआ है। तो 1 कप में मैं तकरीबन 6 के करीब लहसुन के जवे डालूँगी, 1 चाय का चमचा अजवाइन है, और तकरीबन मस्टर्ड सीड्स हैं चाय का चमचा। ये 3 इंग्रेडिएंट्स इसके अंदर डाल के पका लूँगी। जब लहसुन बिल्कुल डार्क ब्राउन हो जाएंगे तो ऑयल को ठंडा करके मैं बॉटल में रख लूँगी। ये मेरे पास एक खाली बॉटल पड़ी हुई थी जो कलर्स वगैरह हेयर कलर लगाते हैं, तो मैंने धो ली, वॉश करके इसको अच्छी तरीके से बॉयल पानी में, तो मैं ऑयल इसमें ट्रांसफ़र कर लूँगी। तो ये सर्दियों के लिए बेहतरीन ऑयल है बच्चों के लिए। चेस्ट पे लगाएं, बैक पे लगाएं, पाँव में लगाएं, तीनों जगह। इससे नज़ला, खांसी, जो कफ होता है और फ्लू से बहुत बच्चों को आराम मिलता है। इब्राहिम को इससे काफ़ी फ़र्क पड़ता है, तो मैं सर्दियाँ आने तक बना लेती हूँ। तो मैं ये यूज़ करती हूँ इसको मसाज के लिए। ये बहुत अच्छा है। इन सब चीज़ों की तासीर जो है गर्म है। अजवाइन भी गर्म होती है, ये भी गर्म होती है, मस्टर्ड सीड्स, लहसुन तो है ही, और ये ऑयल तो है ही। तो ये बहुत ज़बरदस्त ऑयल बन जाता है। बस आपने ये गरम करना है ऑयल। स्टेनलेस स्टील के जो बर्तन है उसके अंदर आप डालें तो ज़्यादा अच्छा है। मैंने चूल्हे पे चढ़ाया हुआ है, मैं इसमें ट्रांसफ़र कर रही हूँ ऑयल को। वैसे तो मैं 1 लीटर बॉटल का बनाती हूँ, लेकिन अभी मेरे पास नहीं थी तो मैं इतनी का ही बना रही हूँ। अब मैं इसको गर्म होने दूंगी। मैंने यहाँ लहसुन को क्रश कर लिया था, और मैं सारी चीज़ें इसके अंदर डाल दूंगी ताकि इन सब का जो अरोमा है इसमें निकल जाए। लहसुन को इतना पकाना है कि वो ब्राउन हो जाए। हल्की आंच पे पकाएं ताकि सारा इसका एक्सट्रैक्ट ऑयल में शामिल हो जाए। गर्म हो रहा है। अगर बच्चे को नज़ला है, खांसी है, ज़ुकाम है, फ्लू है, कफ़ है, जो भी चीज़ है वो आप उसकी वजह हो, बच्चों को तो 2 टाइम लगाएं ना, सीने पे
और कमर में और पाँव के तलवों में, यानी फ्रंट, बैक और पाँव के जो नीचे का हिस्सा होता है उसमें आपने लगाना है दिन में 2 बार। और अगर वैसे ही नॉर्मल है अभी भी ऐसे ही मसाज करना है आपने, तो नहलाने से पहले आप इसका मसाज कर दें और थोड़ी देर बॉडी पे लगा रहने दें। इस ऑयल की खासियत ये है कि बॉडी पे लगा रहे, वरना हम नॉर्मली मसाज करके बच्चे को नहला देते हैं ना, तो फिर फ़ायदा नहीं होता। तो ये लगा रहना ज़रूरी है। अगर बच्चे को नज़ला ज़ुकाम हुआ है तो रात को लगाएं तो बेस्ट है। हाँ, अगर आप ये बात करेंगे कि स्मेल आ रही है तो ये बिल्कुल सही है, इसमें स्मेल होती है, क्योंकि ऑयल में आप लहसुन पका रहे हैं तो उसमें स्मेल होती है। लेकिन यही स्मेल बच्चे के नाक के ज़रिए जाती है, जिससे नाक सीना क्लियर होता है। तो इस वजह से ये तो बर्दाश्त करनी पड़ेगी। पाउडर लगा दें कपड़ों में, कुछ और लगा दें अगर आपको स्मेल आती है। तो ये चीज़ तो है इसके अंदर। लेकिन ये है कि बच्चे को आप नहलाते तो हैं ही, तो नहलाने से काफ़ी देर पहले लगा दें, क्योंकि बॉडी पे इस ऑयल का लगा रहना बहुत ज़रूरी है। ये ब्राउन हो रहे हैं ऑयल, मैंने हल्की आंच पे इसको पका रही हूँ ताकि अच्छी तरीके से लहसुन का सारा एक्सट्रैक्ट जो है ऑयल में शामिल हो जाए। अगर आप 1 लीटर में बनाते हैं, 1 लीटर मस्टर्ड ऑयल में बनाते हैं, तो पूरी लहसुन की पोती डाल दें, जितनी भी उसके जवे हैं सारे डाल दें। मैंने इससे पहले भी बनाया था, उसमें मैंने लहसुन छीला नहीं था। कुछ लोग बग़ैर लहसुन छीले भी डाल देते हैं, पूरी पोती ऐसे ही डाल देते हैं। और अजवाइन डाली थी। अब के मैंने मस्टर्ड सीड्स भी ऐड किए हैं इसके अंदर। जितनी देखेंगे रेसिपीज़ उतनी ही ज़्यादा लोगों ने डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें डाली हुई हैं, लेकिन ये तीनों चीज़ें मुझे अच्छी लगी तो ये मैंने ऐड की हैं इसमें। ये इस तरह से पक गया है ऑयल। अब मैं इसको छान लूँगी, एक हाथ से छानना थोड़ा सा मुश्किल है। और फिर मैंने इसके ऊपर ये इस तरह से कुप्पी लगा दी है, कुप्पी से ही अंदर चला जाएगा। तो ट्राई करके देखती हूँ। इस तरह से आप छान लें। तेल तैयार है। थैंक्स फॉर वॉचिंग। मुझे और मेरे बच्चे को दुआओं में प्लीज़ याद रखिएगा।